कुछ घुस गया क्या इधर? इधर देखो। पेट में, थैंक यू। यार यहाँ पे आसपास कॉम्प्लेक्स का मालूम है क्या आपको? यार बहुत तेज बंदी है। उसका पता है यार, सुलभ शौचालय के यार बहुत तेज पेट का। पूरा बाप रे बाप, पूरा बाप रे बाप। भाई एक मिनट देखना यार, तो कुछ घुस गया है क्या इधर? इधर देखो देखो। यहाँ से ब्रिज नहीं है? हाँ यहाँ से बाहर जाने का रास्ता पता है क्या आपको? इधर से नहीं। अरे यार आपको यहाँ से बाहर जाने का रास्ता मालूम है? यहाँ से बाहर जाने के लिए मतलब किधर से जाना पड़ेगा मुझे? इधर से। अरे यार पेट में, थैंक यू। ये अंदर का मालूम नहीं है यार, बहुत तेज पेट। इधर क्या घुस गया यार? जल्दी क्या हो रहा है यार? पेट खराब हो गया पूरा। यहाँ आसपास कॉम्प्लेक्स है क्या? आसपास कहीं बहुत तेज चट्टी आ रही है यार, बहुत। यार पेट गड़बड़ा गया। भाई इधर कहीं आपको मालूम है कॉम्प्लेक्स कहीं आसपास हो यार? अरे यार देखो देखो।